समय को यूं ही बर्बाद मत करना, समय को यूं ही बर्बाद मत करना, क्योंकि वक्त कभी लौट कर नहीं आता, क्योंकि वक्त कभी लौट कर नहीं आता। नमस्ते हम दोस्तों, मेरे YouTube चैनल पर आपका आज फिर से स्वागत है। आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ वोवल साउंड ऑफ ओ वर्ड। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों ये है कोट, COT, कोट। नेक्स्ट है दोस्तों डॉग, DOG, डॉग। फिर है दोस्तों लॉग, LOG, लॉग। फिर है दोस्तों मोप, MOP, मोप। यह है रोड, ROD, रोड। ये है दोस्तों बॉक्स, BOX, बॉक्स। फिर है दोस्तों फॉक्स, FOX, फॉक्स। नेक्स्ट है दोस्तों हॉट, HOT, हॉट। उसके बाद है टॉक, TOK, टॉक। नेक्स्ट है नॉक, NOK, नॉक। नेक्स्ट है दोस्तों पोट, POT, पोट। नेक्स्ट है दोस्तों टॉप, TOP, टॉप। फिर है दोस्तों सोन, SON, सोन। नेक्स्ट है मोन, MON, मोन। फिर है दोस्तों फोन, FON, फोन। नेक्स्ट है दोस्तों रोज, ROS, रोज। नेक्स्ट है दोस्तों पोम, POM, पोम। फिर है दोस्तों टॉक्स, TOX, टॉक्स। फिर है जॉब, JOB, जॉब। नेक्स्ट है दोस्तों फोर, FOR, फोर। नेक्स्ट है नोड, NOD, नोड। उसके बाद है दोस्तों टॉय, TOY, टॉय। फिर है बॉय, BOY, बॉय। नेक्स्ट है दोस्तों डॉट, DOT, डॉट। नेक्स्ट है दोस्तों कोट, COT, कोट। नेक्स्ट है दोस्तों रोट, ROT, रोट। नेक्स्ट है दोस्तों मोम, MOM, मोम। नेक्स्ट है दोस्तों पॉक्स, POX, पॉक्स। नेक्स्ट है दोस्तों गोब, GOB, गोब। नेक्स्ट है दोस्तों जोग, JOG, जोग। नेक्स्ट है दोस्तों ओड, ODD, ओड। दोस्तों अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक कर देना। थैंक यू।